الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه لم يلد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يولد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقائم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون یہ سورہ زخرف کی آیت ہے جو قرآن مجید کا 43واں سورہ ہے. ذکر حضرت ابراہیم کا ہے کہ میں بری ہوں تم سے اور تمہارے معبودوں سے, اور اس کے ساتھ ہی ارشاد ہوا کہ ہم نے اس کو ایک کلمہ باقیہ بنا دیا. جعلہا کلمتن باقیتن فی عقبہ, اس کی اولاد میں, تاکہ یہ دوام ہدایت کی منزل پر انسانوں کو اللہ کی طرف رجوع رکھنے میں مدد دے. لعلہم یرجعون, تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع رہیں. میں ظاہر ہے کہ مسلسل تین تقریریں یہاں آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ کر رہا ہوں, اور ایک ایسے دور میں جبکہ مجھے میرے معالج اجازت نہیں دیتے ہیں کہ میں کوئی طویل تقریر کروں یا کسی تقریر میں میری آواز بلند ہو, لیکن یہ تاریخیں کچھ ایسی تھیں اور گزشتہ 23 سال سے
इन्हीं तारीखों में मैंने आपको खिताब किया है, इसलिए इस आज़म के साथ कि जो कुछ भी सही मुख्तसर से वक्त में बाद अफकार को आपके सामने पेश किया जाए। ये कहते हुए मुझे बात नहीं है कि ये मेरे दौर की आखिरी तकरीरें हैं और मैं उसको तकरीर इसलिए कहता हूं कि मैंने हमेशा आपके सामने एक फिक्र सहीह को पेश करने की कोशिश की है। मैंने सिर्फ मजलिस नहीं पढ़ी है, मैंने रोजा खानी नहीं की है, बल्कि मैंने एक फिक्र सहीह को पेश किया और सिर्फ इसलिए कि नौजवानों में सतह ताकुल बुलंद हो और आने वाला तबका हमारी नस्ल का मसाइल पर गौर व फिक्र का खुद आदि हो जाए। आज जिस मंजिल से ये तकरीर शुरू हो रही है वो एक अजीब मंजिल है। मुसलमाना ने आलम में इब्न नदीम का नाम बहुत मशहूर है। इब्न नदीम, इसकी फहरिस्त है असामी व कुतुब की कि किसने कौन सी किताब लिखी, उसका हवाला सारे उलमाए इस्लाम बड़े फख्र मुबाहात से देते हैं कि ये इब्न नदीम ने लिखा है। इब्न नदीम ने अपनी फहरिस्त को 377 हिजरी में खत्म किया है, 377 फहरिस्त इब्न नदीम के खात्मे की तारीख है 377 हिजरी, यानी उसके 4 बरस के बाद 381 में मोहम्मद इब्न बाबह उम्मी की रहलत हुई और उससे तकरीबन 48 बरस पहले मोहम्मद इब्न याकूब कुलैनी का इंतकाल हो चुका था 329 हिजरी में। ऐसे मौके पे इब्न नदीम के ये दो जुमले याद रखने के काबिल हैं कि मैंने फिरक़े इस्लामी को देखा और इनकी किताबों को देखा तो आपके फिरके का नाम लिखकर उसने यह लिखा कि इस फिरके में मेरे जमाने तक 391 किताबें फिका में लिखी गई हैं, 391 किताबें फिका में लिखी गई हैं और 72 किताबें फलसफा और कलाम में हैं। फिरका शिया इब्न नदीम, ये ऐसे मौके पे इब्न नदीम तस्करा कर रहा है जबकि वो अपने हम असर से वाकिफ नहीं है, मोहम्मद इब्न बाबह उम्मी से, और उनकी किताबों को शामिल नहीं करता जिनकी तादाद 300 है। मोहम्मद इब्न बाबह उम्मी की किताबें उसमें शामिल नहीं है, ये 300 है, वो 391 अलग है। उसमें मोहम्मद इब्न याकूब कुलैनी की किताबें शामिल नहीं है, न उसूल को लिया है, न फुरू को लिया है, न रौज़ा काफी को लिया है, न अवालिम को लिया है। उसमें तस्करा शेख मुफीद का किया है और ये कहा है कि मैंने एक ऐसे जय्यद आलिम को पाया जो बड़ा ज़हीन है और जिसके तेजी फहम का ये आलम है
کہ سائل کا سوال ابھی ختم بھی نہیں ہوتا کہ وہ جواب دے دیتا ہے. شیخ مفید کا تذکرہ ابن ندیم میں ہے, مگر اس کے باوجود شیخ مفید کی کتابوں کا تذکرہ نہیں ہے کہ جنس کی گنتی 192 ہے. تو آپ نے دیکھا 300 کتابیں شیخ صدوق کی, 192 شیخ مفید کی. محمد ابن یعقوب کلینی کی کتابوں کے تذکرے کے بغیر اس نے جو آپ کی کتابوں کو گنا ہے 391. فقہ کی کتابیں اور اس کے علاوہ ہم جب اپنی حد تک غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ امام یازدہم امام حسن ابن علی عسکری صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے عہد تک ہمارے 400 کتابیں اصول کی تیار ہو چکی تھی. اصول 400 جو فقہ کی کتابوں سے الگ جن کی گنتی ہے. اور اس طرح سے اب جو امر قابل غور ہے, جس پر گفتگو مقصود ہے, وہ یہ کہ یونانی فلسفے کا ترجمہ اواخر دور بنی امیہ میں شروع ہوا اور اواسط دور بنی عباس میں یونانی فلسفے کے تراجم ہم تک پہنچے ترجمے, اور اس کو دنیا نے ممکن ہے قبول کیا ہو من نوع, لیکن ہمارے علماء نے اس پر کڑی تنقید کی, اور لینے والوں نے اگر ارسطو سے بھی لیا تو اپنی فکر کے ساتھ لیا کہ ہونا یہ چاہیے تھا اور کہا یہ گیا. افلاطون سے اگر کچھ لیا تو اس میں کافی رد و بدل کے ساتھ, ترمیم کے ساتھ کہ ہماری فکر یہ ہے. اور پھر اس طرح سے فارابی, ابو علی سینا, خواجہ نصیر الدین طوسی, باقر داماد, ملا صدرہ, ہادی سبزواری, یہ جتنے ہمارے فلسفی ہیں انہوں نے جب یونانی فکر کو لیا ہے تو اس میں اتنی تبدیلی کر دی, اتنا تغیر پیدا کر دیا فقط اس بنا پر کہ ان کے افکار کی بنیاد فکر معصوم پر تھی. فکر معصوم پر تھی. تو اگر ہماری حد تک اب بھی کہیں یہ گفتگو ہو کہ یونانی فلسفے سے متاثر ہو کر انہوں نے کتابیں لکھیں یا کچھ کام کیا تو خود ابن ندیم کے اعتبار سے اس میں غلطی ہے. مگر کہاں تھا یونانی فلسفہ اس خطیب منبر سلونی کے زمانے میں؟ جہاں توحید الہی پر مفصل گفتگو ہو رہی تھی, جہاں کیفیت, کمیت, ماہیت, تباین, تداین اشیاء پر مفصل امیر المومنین کے خطبے تھے. کہاں تھا اس وقت یونان کا فلسفہ جس وقت نہج البلاغہ کا ایک ایک لفظ مسلمانوں کے کانوں سے گزر کے دل میں اتر رہا تھا
और जैसा कि फ्रांस के मशहूर आलिम ने कहा कि मेरा दिल गवाही दे रहा है कि जब अली खुतबा देते होंगे तो अरब के मुफक्किरीन खुतबे को उसी वक्त नकल करते होंगे, फकत इसलिए कि कोई चीज को वो भूल न जाए। यही वजह है कि ये खुतब दरसन दरसन पढ़ाए गए और इन खुतबों को आइम्मा अहले बैत के जमाने में तमाम अबू तालिब की औलाद को असबर करवा दिया गया था कि कहीं कोई अपने जद के कलाम को भूलने न पाए। के फिक्र का आगाज कहां से हुआ है, यानी हम यूनानी फिक्र के असीर नहीं हैं। यह पहली गुप्त, यानी हमने न उनसे इस्तलाहात लिए, न उनसे फलसफा लिया, न उनसे मंतिक लिए, न उनसे इल्म कलाम के उसूल लिए, और न हमने उनसे इस बात साने के दलाइल को लिया, बल्कि ये सारी चीजें हमारे पास उस दिन मौजूद थी जिस दिन नहजुल बलागा से बहुत पहले कुरान का लाने वाला एक एक आयत की तशरीह करते जा रहा था और कुरान की एक एक आयत एक एक इल्म की बुनियाद रखती जा रही थी। तो ऐसे मौके पर जिस मिल्लत के हाथ में कुरान हो, वो अगर अपने आप को यूनानी फलसफे का मरहून मिल्लत समझे, ममनून एहसान समझे, तो उससे ज्यादा नादानी कोई नहीं। यानी अगर मैं नहजुल बलागा की हद तक गुफ्तगू करूं तो आप ये कहेंगे कि फिरकावारियत है, मगर कुरान तो मुसल्लम है, कुरान तो मुसल्लम है। वो इस्तलाहात कुरानी को आप क्या करेंगे, जहां यूनानी फलसफा नहीं था, उन्हीं इस्तलाहात में एक इस्तलाह है कलमा बाकिया। कलमा बाकिया और इसमें सेवा तानीस का है वो जाला और उसको करार दिया है कलमा बाकिया फी अकबे ही उसकी औलाद में लअल्लहुम यरजून। मजलिस मंसूब है उस जात गिरामी से जिसके लिए मोहियुद्दीन इब्ने अरबी ने कहा था कि दुर्रतुन नौरा इंसियतिल हौरा हव्वाइल आलम अकलिया, आलम अकली की मां मोहियुद्दीन अरबी, हव्वाइल आलम अकलिया सूरत नफ्स कुल्लिया, नफ्स कुल्लिया की तस्वीर, और आखिर में कहो बिज़अत हकीकत मुहम्मदिया। की मां है, आपने देखा अगर ताकुल कहीं से है तो वो हव्वा है, आलम अकली के ऐसी मंजिल पर। चंद जुमले
जैसा कि मैंने कहा, फिक्र को रहने दीजिए दिमाग में ताकि हम अपनी तकरीरों को मुसलसल कर सकें। मां के लिए अरबी में लफ्ज है मां और अगर अलिफ पे जबर हो जाए तो अम कज़्द के माने हैं, इरादे के। अम फुलानुन फुलाना, फुलाने फुला का कज़्द किया, इरादा किया। अलिफ मीम, मीम पर तशदीद, अम इरादा, उम मां, इसी से मुश्तक है कि जहां जितने अल्फाज आप अरबी में पाएंगे उम से लेके और अम से लेके इमाम तक, वो सब मुश्तकात हैं कि कोई मरकज हो, कोई महवर हो, कोई दायरे के लिए सेंटर हो, कोई मकसूद हो, कोई मतलूब हो, यही वो मकाम है, मंजिल है, जिसके लिए इस्तिलाह है उम। इब्ने अरबी ने कहा हव्वाइल आलम अल-अक्लिया, और मासूम ने अपनी दादी को कहा उम्मुल उलूम। कुनियत जहरा उलूम की मां, उम्मुल उलूम। जब कहीं से इल्म नजर नहीं आया और दरवाजे पर जहल ही जहल पाया गया, दरवाजे पर जहल ही, आप मेरे जुमलों को समझ रहे हैं, यानी वो दरवाजा जिसने हक व बातिल की तमीज कर दी, वो दरवाजा जिसने पहचानवा दिया कि सिद्क व अदल कहां है और किज़्ब व ज़ुल्म कहां है। बहरहाल तो उम्मुल उलूम कहा, उलूम की मां। मगर इस सिलसिले में फिर उम की तशरीह भी जरूरी है। अरबी में लुगत की इस्तिलाहें हैं उम्मुल जैश, लश्कर की मां, उम्मुल जैश। उम्मुल जैश किसको कहते हैं? लश्कर के दरमियानी आलम को, के लश्कर का मरकज आलम, ताकि मुड़कर कोई देखे तो मरकज मालूम हो, महवर मालूम हो, उसको कहते हैं उम्मुल जैश। अलम लश्कर का उम्मुल जैश, शहर का सबसे बड़ा रास्ता उम्मु तरीक, हाईवे जो सबसे बड़ा रास्ता हो उसको कहेंगे उम्मु तरीक। फलसफे में माहियत को कहेंगे उम्मुल वजूद, वजूद की मां, वजूद का मरकज, जहां वजूद आके समझ में आए। अब इस मंजिल पे जरा सा समझाने की कोशिश की, लकड़ी, अगर सिर्फ मैं कहूं लकड़ी तो आपका जहन दरवाजे पर भी जाए, खिड़की पे भी जाए, मिंबर पे भी जाए, कुर्सी पे भी जाए, मेज पे भी जाए। एक आम लफ्ज है जहां इश्तरा के माना है, माना में मुश्तरक है, मगर जब आपने कहा मिंबर तो हदें आई, हदें आई, माहियत आई,
माहियत ने बतलाया अब लकड़ी के माना यह है, अब लकड़ी के माना यह है। तो वजूद की माहियत को उम्मुल वजूद कहा, उम्मुल जैश, उम्मुल तरीक, उम्मुल वजूद, उम्मुल कुरा, शहर का दारू सल्तनत, कैपिटल, कारियों का मरकज, उम्मुल किताब, सूरह फातिहा, जहां किताब सिमट के आ जाए, जहां किताब सिमट के आ जाए। अब उसके बाद मकाम जहरा को देखो कि जिस दिन पैदा हुई उस दिन रसूल ने कहा उम्मे अभी हा, ये अपने बाप की मां है। उम्मे अभी हा, ये पहली कुनियत है फातिमा की, बाप का मरकज, बाप का मकसद, बाप का इरादा, बाप की तमन्नाओं की तकमील, बाप के ख्वाब की ताबीर, बाप के पैगाम का दवाम। उम्मे अबीहा, बाप की मां, जाहिर है कि हकीकत नहीं है मगर मजाज में जहां उम के माना लिए गए वहां उम्मे अबीहा कहा। तो मुसलमानों को इतना सुना दीजिए कि अगर कुरान ने अजवाज रसूल को उम्मुल मोमिनीन कहा तो जहरा को उम्मे अबीहा कहा, यह मोहम्मद की मां है। निजाम
और दवा में इंतजाम। वहदत निजाम ये कि फूल को तोड़िए तो तारा लरस जाए। निजाम में वहदत ये कि जर्रे को देखिए तो आफताब की चमक नजर आए। एक एक जर्रे को शिदाब दीजिए तो पे तजल्लियां जाहिर हों। यह वहदत निजाम, और वहदत निजाम के साथ दवान इंतजाम, यानी यह बाकी रहे, एक दिन के लिए नहीं है। यह वहदत निजाम और दवा में इंतजाम आलम तकवीन में आए तो तौहीद पर दलील। यह वहदत निजाम और दवा में इंतजाम अगर आलम तशरी में आए तो नबूवत की खातमियत। आप बहुत गौर किया, यह वहदत निजाम और दवा में इंतजाम अगर आलम तशरी में आए तो नबूवत की खातमियत। वहदत निजाम को साहिब शरा ने बतलाया, साहिब शरा ने बतलाया कि बाबु तहारात से बाबु दियात तक एक हुक्म को भी अगर किसी ने फिका से अलग करने की कोशिश की तो पूरी फिका की जंजीर लरस जाएगी और उसके टुकड़े टुकड़े बिखर जाएंगे। जो हलाल मोहम्मद को हराम करार दे, जो हराम मोहम्मद को हलाल करार दे, वो गोया न वहदत निजाम शरा को समझता है न दवा में इंतजाम शरा को जानता है। इस तरह से पैगंबर ने वहदत निजाम का तो इंतजाम कर लिया कि फिक्र एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह से लेकर शरा के आखिरी अहकाम तक, जहां रसूल कहे अल्लाहुम्मा वकद बल्लगतु, अल्लाहुम्मा वकद अदैतु, परवरदिगार मैंने पहुंचा दिया, परवरदिगार मैंने अदा कर दिया, तो वहां तक फिक्र एक है। और ये एक ही फिक्र है कि बार बार कुरान डरा रहा है, खबरदार दीवाना न समझना, मजनून न समझना, तुम्हारा साथी दीवाना नहीं है, तुम्हारा साथी मजनून नहीं है। यह वहदत निजाम शरा में, अब रहा दवा में इंतजाम कि कयामत तक क्या हो, उसके लिए किसी इंतजाम की जरूरत थी। और इस दवा में इंतजाम के लिए अगर जकरिया की दुआ कबूल है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, काफ आया ऐन साद, जिक्रो रहमत रब का अब्दहु ज़करिया, इज़ नादा रब्बहु निदान कफिया, रब्द इन्नी वहन अल-अज़्म मिन्नी वश्तअला रास शैबा वल-वलम अकुन बिदुआइक रब्द शकिया। याद करो जबकि हमने अपनी रहमतों को ज़करिया पे नाज़िल किया, और उस वक्त को याद करो जबकि ज़करिया ने दुआ की कि मैं बूढ़ा हो गया हूं, मेरे बाल सफेद हो चुके, मेरी हड्डियां घुल गई, और परवरदिगार मैं अपनी दुआ में कभी महरूम नहीं रहा, मेरी दुआ कभी रद्द नहीं हुई। उसके बाद का फहबली मिन लदुन का वलिया, तेरे पास से अता कर बेटा नहीं वली, फहबली
من لدنك وليا کہ جس کی ولادت ولایت کے ساتھ ہو یرثو من آل یعقوب جو میرا وارث ہو جو آل یعقوب کا وارث ہو واجعلہ رب رضیہ فاستجبنا له ووہبنا له یحییٰ ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا یحییٰ کو دیا انہوں نے دعا کی تھی مجھے اپنے چچازاد بھائیوں سے ڈر ہے اس لیے اولاد چاہتا ہوں بیٹا چاہتا ہوں بیٹا بھی وہ جو ولی ہو روز ولادت سے ولی ہو اگر زکریا کی دعا قبول ہو رہی ہے دوام انتظام کے سلسلے میں تو پیغمبر کے دین کو تو محشر تک جانا ہے دین کو تو محشر تک جانا ہے یقیناً دعا کی ہوگی تنہائی میں خبر نہیں اطلاع نہیں قرآن نے کسی ایسے دعا کا اعلان نہیں کیا مگر دوام انتظام لازم تھا اور تمام انتظام دیے کہ دنیا کہیں یہ نہ کہے کہ ایک بی بی پہ اکتفا کی اس لیے ایک ہی بیٹی ہوئی ایک اعلان یہ بھی ہو جائے مسلمانوں میں کہ اس قبیلے سے یہ بیٹی لی اس قبیلے سے یہ بیٹی لی اس قبیلے سے یہ بیٹی لی مگر قدرت کو تمام انتظام کے لیے منظور تھا کہ فقط ختیجہ کی بیٹی کی اولاد پھیلے انتظام کے لیے یہ طے کیا گیا کہ ایک بیٹی کی اولاد ہے ظاہر ہے ہمارے نزدیک رسول کی ہر بیوی قابل احترام ہے مگر کوئی بیوی صاحب اولاد نہیں نہ کسی نے دعویٰ کیا میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ احمدی مفسر قرآن نے تفسیر لکھتے ہوئے اپنا نا کی یہ لکھا کہ یہ بھی ایک مصلحت تھی اللہ کی جو اور بیویوں کو اولاد نہیں ہوئی میں آپ سے معافی کا خواہ ہوں سورہ احزاب کی تفسیر لکھتے ہوئے کہ جہاں عورتوں کو رسول کی ملت کے مسلمانوں کے لیے حرام قرار دیا گیا وہاں یہ بحث کی سورہ احزاب کہ یہ بھی ایک مصلحت تھی اللہ کی کہ کسی بی بی کو اولاد نہ ہو اس لیے کہ ایک بیٹی کی اولاد نے ملت میں کتنی فرقہ پروری پیدا کر دی
वो अपने रंग में लिख रहे हैं। एक बेटी की औलाद ने मिल्लत में जब इतना हंगामा पैदा कर दिया और उस बेटी की औलाद की असल जुमला है, औलाद की तरफदारी करने वालों ने जब इतनी बहुत सी तफरीक पैदा कर दी मिल्लत में, तो ये तो अल्लाह का एहसान है कि और औलाद नहीं हुई। देखिए, जिसकी निगाह तंग उसकी दुनिया तंग, जिसकी निगाह तंग उसकी दुनिया तंग, और जिसकी दुनिया तंग वहां जाहिर है कि इल्म का मबलग क्या होगा, मबलग इल्म क्या होगा, वो इसी मंजिल पर रुक गए आके कि इसलिए औलाद ज्यादा नहीं हुई कि झगड़े ना हो जाए। नहीं, वो इस मंजिल को ना समझ सके कि दवा में इंतजाम है, इसीलिए बहुत गौर से सुनिए मेरे जुमले को, ये तकरीर के आखिरी जुमले हैं। दवा में इंतजाम है इसीलिए कि वहदत निजाम हो, जो पहला कहे वो आखिर कहे, जो दूसरा कहे वही चौथा कहे, जो पांचवां कहे वही आठवां कहे। इमाम तकिया जवाब से ज़करिया इब्ने आदम ने आठवें बरस की उम्र में दियत के मुतालिक सवाल किया, आपने जवाब दिया तो सर को कदमों पर रख के कहा, आपके जद ने भी यही जवाब दिया था। उसने सर रख दिया, कहा आपके जद ने भी यही जवाब दिया। तो आपने याद फरमाया कि अब तू यह समझता है कि हमारी कमसिनी माने होती है, हमारे लिए रुसूख इल्म, मेरे अल्फाज को गौर कर, रुसूख इल्म, क्या तू यह समझता है कि हम अपनी कमसिनी की वजह से अपने अजदाद से पीछे रहेंगे। उसूल काफी में एक बाब है, बाब है, और वो याद रखने के काबिल है। वो बाब ये है किताबुल हुज्जत में कि सारे इमाम तीन चीजों में बराबर हैं, सारे इमाम तीन बातों में सवाउन बराबर हैं, एक इबादत, दूसरे शुजात, तीसरे इल्म। तो इमाम तकिया जवाब का अगर सिन आठ बरस का है तो वही इल्म है जो खतीब मिंबर सलूनी का है। और अगर आबिद बीमार असीर हैं तो वही शुजात है जो फतेह खैबर में है। तो आपने देखा हम इस मंजिल पर थे कि दवा में इंतजाम की जरूरत उसी वक्त है जबकि वहदत निजाम के जो कहा गया वो रहे, तसलसल रहे, फिक्र एक रहे, हिदायत का रास्ता एक रहे, तरीका एक रहे। तो तरीका एक उसी वक्त होगा जबकि सिलसिला एक हो, और सिलसिला जब एक होता है तो किस नाज से, किस इफ्तिखार से, किस फक्र व मवाहात से मेरा मौला कहता है, अनादी अनजद्दी, मैंने अपने बाप से सुना, मैंने अपने दादा से सुना, उन्होंने अपने बाप से सुना,
उन्होंने अपने दादा से सुना। ये इसी घराने को शरफ हासिल है, कोई और रावी ये नहीं कह सकता कि मेरे बाप ने रिवायत की, मेरे दादा ने रिवायत की, मेरे परदादा ने रिवायत की। क्यों? इसलिए कि दवा में इंतजाम में वहदत निजाम। वहदत निजाम है, सब के सब एक है। सिगारुना किबारुना सवा, हमारे छोटे बड़े। तो आज मजलिस जिस जाते गिरामी से मंसूब है उसके सदहाना एक अजीब बात है, इस पर मुसलसल बहस की गई है कसाए से फातिमिया में कि किस नाम पर गुफ्तगू हो। जिसको जो नाम पसंद आया सदहाना, और कुन्नियतें भी इतनी ज्यादा कि इमाम जाफर सादिक ने कहा कि जिस दिन बेटी पैदा हुई उस दिन कहा उम्मे अबीहा, और जब गोद में लिया तो कहा उम्मे हना। हे नून अलिफ, हे पे जबर, नून पे जबर, दोनों मफ्तू। उम्मे हना, मासूम से पूछा हना, फरमाया बरकत, बरकतों की मां। उम्मे हना, तो आपने देखा उम्मे अबीहा भी है, उम्मे हना भी है, उम्मुल अहिम्मा भी है, उम्मुल हसन भी है, उम्मुल हुसैन भी है, उम्मुल सिप्तायन भी है, उम्मुल उलूम भी है। मरकजियत ज़ाते ज़हरा को हासिल है, और वो मरकजियत हासिल है कि अगर किसी मकाम पर तेरा मासूम हो और चौदहवीं मासूमा फातिमा आए तो किसी मकाम पर तेरा मासूम हो और चौदहवीं मासूमा फातिमा आए तो ग्यारह तो ये कह के खड़े होंगे कि मां रही है, अली ये कह के खड़े होंगे कि बिन्त रसूल आ रही है, और रसूल ये कह के खड़े होंगे कि कनीज खुदा आ रही है। जब कभी मस्जिद में आते इस्तियाफ की इबारत है, जब कभी मस्जिद में आते तो रसूल ताजीम को खड़े हो जाते। लोगों ने पूछा भी कि अल्लाह के रसूल बेटी की ताजीम, फरमाया हां हां बेटी की ताजीम अमानत इलाही है, सिर इलाही है, नूरे इलाही है, बिज़ातुर रसूल है, मेरी हकीकत है। ताजीम की तकरीम घर पर खड़े होते तो आए तफसीर की तिलावत कर, दरवाजे पे खड़े होके आवाज देते नबूवत के घर के अहल तुम पर सलाम हो, बाप को इजाजत है कि अंदर आए। फातिमा जिगर गोशे रसूल, फातिमा अजरा जहरा बतूल, बतूल के माना तो आपको मालूम है, फतबत्तल इलैह तब्तीला, के जो सबसे कट के अल्लाह की हो जाए। बतूल फातिमा हो गई गुफ्तगू
बाप को रो रही हैं, बाप को रो रही हैं, सुबह रो रही हैं, शाम रो रही हैं, रात आधी आ चुकी मगर रो रही हैं। तो जब ये रोती हैं तो मदीने की औरतें भी रोने के लिए जमा हो जाती। तो मदीने वालों ने आके कहा, या बलदान, ये तो हमारे घरों की सारी औरतें रोने के लिए जमा हो रही हैं। जहरा से कहिए, या दिन को रोए या रात को रोए, आपके रोने से हमारे कारोबार में खलल पड़ता है। गुफ्तगु इससे ज्यादा मुझसे न हो सकेगी। जहरा बीबी, फकत आप बाप को नहीं रोई, जहरा बीबी आपने अपने एक एक बेटे का मातम किया, आपने अपने एक एक शहीद का मातम किया। बीबी आप अली अकबर की लाश पे रोई, आप अब्बास की लाश पे रोई, आप औन मोहम्मद की लाश पर रोई, आप हुसैन की लाश पर रोई। बीबी आप जस्ने बगदाद पे मूसा जाफर की लाश पर रोई, आप खुरासान में अली इब्न मुज़र रज़ा की लाश पर रोई। ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرما، تعجیل فرما، ظہور فرما۔